हेलो फ्रेंड्स, आज मैं क्लीन करने वाला हूं अपने हुंडई इओन कार का ब्रेक कैलिपर पिन और ब्रेक पैड को क्लीन करना है और उसके बाद उसको लुब्रिकेट करना है इस हाई टेम्परेचर ग्रीस से, जो कि ऑनलाइन बोडोमो पर मिल जाता है। जो भी टूल यूज करने वाला हूं दिखाने वाला हूं। AWD-40 कार्बोरेटर क्लीनर, ज़रूरत पड़ेगी तो इसका भी यूज करूँगा। और ये है जैक और ये है ब्रेक पैड को क्लीन करने के 100 नंबर का सैंड पेपर। इसको मैं आपको खोल के दिखाता हूँ कैसे खोला जाता है। पहले व्हील कैप को निकाल लेना है, चारों नट को ढीला कर लेना है। इस इओन में 13 इंच का टायर लगा है, तो इसका जो है कि डिस्क जो है बड़ा भी है। इस डिस्क पैड भी महंगा आता है, इसको सबको क्लीन करना है। अगर ये जो पिन है ये भी ढीला हो जाता है तो चलने पर कार खड़खड़ाने लगती है। भले ही पिन सही रहे, पहले इस वाले नट को खोल लेना है जिससे कि डिस्क पैड बाहर आ जाएगा। इसमें मैं यूज करने वाला हूँ ये 12 नंबर का रिंच। ये है, मैंने रेड कलर का ग्रीस लगाया था, अभी पीलापन हो गया है ये। अब यहाँ से एक पिन निकल गया, अब इसको ऐसे ऊपर कर देना है, फिर यहाँ से ये स्लाइड करके निकल जाएगा। ऐसे निकल गया ये। और ये आपका ब्रेक पैड है, इसको स्लाइड करके ऐसे निकाल लेना है। दूसरे वाले को भी। एक पैड इतना काफ़ी बचा है, बहुत ज़्यादा है, लेकिन दूसरा पैड घिस गया है, पता नहीं क्यों। इसके जो पिन है इनको भी निकाल के साफ़ कर लेना है। इसको क्लिप बोला जाता है, डिस्क पैड को होल्ड करता है इसमें। अगर ये भी ढीला रहेगा और घिस जाएगा या फैल जाएगा तब भी कार चलेगी तो खड़खड़ के जैसी आवाज़ आएगी। क्लिप को भी साफ़ करना है। ये ब्रश इतना काला, इस पर क्लीनर मार दे रहा हूँ तो क्लीन हो जा रहा है ब्रश टोटल। कापर के कलर का था, अभी क्लीन हो रहा है। ये काला जैसा था, काफ़ी साफ़ हो गया। ऐसे ही दोनों को क्लीन कर लेना है। इस पिन को क्लीन करके लुब्रिकेट कर लेना है। क्लीन करने के बाद इस पर ग्रीस लगा देना है। हाई टेम्परेचर ग्रीस होनी चाहिए, नहीं तो और कोई भी ग्रीस रहेगा तो इस पर नहीं रुकने वाला। ज़्यादा नहीं लगाना है, मिनिमम ही लगाना है। इसके बाद इसके बूट को निकाल के क्लीन कर लेना है। दोनों क्लिप को साफ किया, इसको लगा लेना है और इसको दबा देना है कि ब्रेक पैड इसमें हिले ना। इसमें कोई ऊपर नीचे नहीं था, दोनों पिन एक जैसी होती हैं। ये अंदर साइड का, क्योंकि इस पे पिस्टन का ये बना हुआ है, इस पे प्रेशर पड़ता है। बैठ गया। ऊपर वाले को डालना है इसमें, ऐसे लगा देना है। एकदम नया हो गया। एक कार्बोरेटर क्लीनर बहुत ज़बरदस्त काम करता है इन सब पे। ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा लगाना है। ज़्यादा टाइट करेंगे तो टूट सकता है। बस इसमें इतना ही करना रहता है और आपका पिन कैलिपर पिन भी ग्रीस हो जाएगा और आपका ब्रेक पैड भी क्लीन हो जाएगा और आपका बूट वूट सब क्लीन हो जाएगा। इससे लॉन्ग लाइफ हो जाएगा। आपको घर पे ये आराम से आप घर पे कर सकते हैं।